आज तक आपने ज्यादा से ज्यादा कितने टायर्स की गाड़ियां देखी होगी? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 20, 22, 25, 30 इतनी ही देखी होगी। पर अभी हमारे सामने चल रही है 400 टायरों वाली बड़ी बड़ी गाड़ियां। वो भी एक नहीं बल्कि लगातार तीन तीन चल रही है। देखो 1, 2, 3। अब दिमाग में सवाल आता है कि इतना पावरफुल ट्रक कौन सा है जो इतनी बड़ी मशीनों को खींच रहा है। तो ये सामने है वोल्वो का 400 ट्रक, जो कि 400 हॉर्स पावर और 12,800 सीसी के इंजन के साथ आता है। और हमारी गाड़ियां नॉर्मली 1000 से 1500 सीसी के इंजन में आती है। तो आप इसकी पावर का अंदाजा इस बात से भी लगा सकते हो। वैसे आपने आज तक हाईएस्ट कितने टायर्स की गाड़ी देखी होगी? कमेंट करके जरूर बताइए। और चैनल नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें प्लीज।